Gambolina, anak ko din mo. Ayok ha. Munok saka to. Tadre, ngun ka niya ko formal agenda ko kado him relajo. Sa ko Gambolo mo semua yang mau ke secretary sir, lagi sir ni gitu. Ano welcome ni kado semua. Takamam, good morning. Rogambe Agamba Day. I, on behalf of Mogo Bango, would like to extend our heartiest welcome to our excellent sir, Sri Delhi Kambu sir, Executive Engineer RWD, to grace the flag of ceremony and the social service program. Again, I would like to extend my heartiest welcome to our Gara Madam, our Nyorak sir, on behalf of the RWD department. And I would also like to extend my hearty welcome to our Achi ER Achi Kendo Jildo Action Power, and he is the president of Lower Siang Allied From also. And I would also like to extend my hearty welcome to the Gambura, Head GB, all the Mogo Bango executive members, all the executive members of Women Wings, and all the Achiabo of the Mogo Bango. Once again, thank you very much. And also I would like to remember all the well-wishers, the benefactors who have helped us and who is present with us also. Once again, thank you and welcome to all. So as we proceed with the program, we'd like to show our appreciation to our guest who has graced the occasion today. So I would like to call upon our women representatives to give the presentation. Thank you. Madam ni. Okay, muna ka nyorak sa nikom. Yes, sa nikom. Nini apa lagi kami? Gambolo muna ko agenda ani को उनको हिलो काम नियम का लगे लगा पानी महंगी रही। तो सबसे पहले मैं फिर से एक बार आप हम लोग का खम्बू साहब जी को और उसके टीम को बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता है। तो हम लोग आज ये मोगो बंगो सोशल सर्विस कंडक्ट कर रहा है गुइदिन टू पाले के लिए। और पाले टू गुइदिन सोशल सर्विस यहाँ में रोड कनेक्टिविटी नहीं है, तो इसको हम लोग सोशल सर्विस द्वारा करने जा रहा है। तो आज का डेट है हम लोग का 10 सितंबर 2021। तो इसमें हम लोग मोगो बंगो जो है दोनों बस्ती को कनेक्ट करने के लिए आज सोशल सर्विस के लिए ऑर्गेनाइज किया है। तो मोगो बंगो जो है हम लोग का नया ये है बांगो है, न्यूली क्रिएटेड बांगो है। ये तो 2021 जनवरी को क्रिएट किया गया है। तो तब से लेकर हम लोग आज बहुत कोशिश कर रहे हैं अभी तक। तो इसमें हम लोग धन्यवाद देता है कि हम लोग का जितने भी लोग इसमें मदद किया है, तो हम लोग को इसमें बहुत मदद करने वाला है। जैसे कि हम लोग का एमएलए साहब जी है कारदोनियर जी, उन्होंने इनकरेजिंग भी किया है, हम लोग को रिप्लेसमेंट के लिए पैसा भी भेजा है। और सुना है कि सर ने और हम लोग का कम्बू सर को बोल के इन लोग ने डीपीआर के लिए भी ये क्या है आगे बढ़ा दिया है, डीपीआर कर दिया है। तो हम लोग आशा करता है कि इसको हम लोग का सार लोग और ये एमएलए साहब लोग कंटिन्यू फॉलो करके दीपा तक जल्दी इस साल के अंदर में या अगले साल तक कर देंगे। तो साथ ही साथ हम लोग डीसी सर को भी धन्यवाद देता है कि लिकावली हम लोग का लोअर सियांग डीसी मार्तो सर जी को, वो बहुत हम लोग को साथ दे रहे हैं। जितना भी हम लोग को ये कर रहा है वो साथ दे रहे हैं, इनकरेजिंग दे रहे हैं। साथ ही साथ हम लोग का कम्बू सर आज जो हम लोग का चीफ गेस्ट के तौर पे आए हैं, कम्बू सर भी फाइनेंशियली मदद कर रहा है, फिजिकली मदद कर रहा है, डेली आ रहा है। और उनके साथ में हम लोग का ए सर जे सर साथ में आ रहे हैं, उन लोग को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता है। साथ ही साथ हम लोग का अची केंद्र सर भी आया है, वो पावर एक्सचेंज, वो भी हम लोग को हमेशा शुरुआत से लेकर साथ दे रहे हैं। तो और उसके साथ में हम लोग का ये है आपका काइंस में देने वाला है, हम लोग का मोली रिबा जैसी भी दिया है, डंपर दिया है, और साथ ही साथ ये भी दिया है, पैसा भी दिया है। साथ ही साथ इसमें दागली रिबा, मारियम दिर्ची, ट्रैक्टर दिया है, जैसी भी दिया है, और
बहुत लोग अनेक ऐसे हैं कि और पैसा में भी देने वाला बहुत है हम लोग का खाइन पैसा में। तो हम लोग नाम नहीं सॉरी पैसा नहीं गिनेंगे, नाम गिनेंगे। थोड़ा सा उनको धन्यवाद देते हैं हम लोग। करमर रिबा, दोई तरक, मारमोदिर्ची, मीकर दिने, जारचक बुची, जून कादू, दजिरजिरदो, मोयर तरक, कारी रिबा, अनेदो के, चोग्गन योदु दियलरसो, बाजुम तबा दिएपो, दाजोंगमले, तोदी कादू, मार्जुम योरी, मिगो आधा, केन्मीजिरदो, इगो रिबा, रिगो रिबा, रेयुम दोय बासर, टक्कर रिबा, जोली गमलिन, तोपर रिबा, गोली कमसी, जुमी रिबा, इली रिबा, मार्सेंदिरची और हम लोग का लोपी गारब जिर्दो, इन लोगों ने फाइनेंशियली हम लोग को मदद किया है। उन लोग को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता है। आप लोग का योगदान के द्वारा हम लोग आज सक्सेस करने जा रहे हैं। और साथ ही साथ जितने भी लोग यहाँ में मौजूद है बस्ती वाला, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद देता है। और जो खाने पीने में हम लोग को प्रिपरेशन कर दे रहा है, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद देता है। तो आज हम लोग मोगो बांगो काम करने जा रहे हैं, शुरुआत करने जा रहे हैं। अभी हम लोग का इंजीनियरिंग सर, हम लोग का कम्बू सर जी जो थोड़ा सा स्पीच बोलेंगे, थोड़ा सा बात बोलेंगे, उसका प्लेग ऑफ करके हम लोग शुरू करते हैं। तो हम लोग समय देता है कम्बू सर जी को। Naruam rogambe. Oka muga hinam mogo bango him dugna anavgadu. Mogo bango hoka secretary president. Oka mogo bango hoka naru youth. Oka abura giro hirov na gadu. Oka ngoka asi kendo jurdo lower siang elite forum loka chairman. Oka naru hiloga okum na. Habe ngom nunu mogo bango hogo ngok lagabo ngok nam kambate alote higo do transfer posting yem gelo nun habe mugelo ngom heb goglik gelo nunu group lo dokpolo agongo mempo molo oka kamin mem plego stingo plego go iji ga en mengo ekajal naruam thank you jidong na oka hi ekta ngok live lok lagabo sun ekta memorable ekta event go biela po em mudong na hi mudong lo hi nun melosin alo hog meeting lo mempo to ngani jabala muduna hiningun hi pm jo sai kam DPRM hilonun papolo alo rong lokke mun survey miro be ai mun hoke ina survey miro be ilo याद को इलोरे दी mun उत्तरों लोके mun जैसे भी कोशिश करेगा कि this scheme should be sanctioned और ये successfully implement होना है हेलो और to get it successfully implemented nun naruge support nun naruge mudum nam hagdum nam मा जरूरी अल्पो ये काम इदोकम आई ही काम करो न ही ग्लोबल टेंडर वो इदु काम 1 करोड़ देशिन 20 करोड़ देशिन 100 करोड़ देशिन पीएम जो से काम ग्लोबल टेंडर वो इदु इन गवर्नमेंट को अगना लोकल गो ने यूरोप लगी दु और लोअर सेंग लोक के इप लगी दु एन एलो नुदी डेमो मुगा स्टेट ऑफ फंडिंग गाइबो बस ngok नुनम रिक्वेस्ट है अच्छा से काम करने दीजिए कॉन्ट्रैक्टर हम सपोर्ट कर दीजिए इनके सैंक्शन लो ओयम ओके मोस्ट इंपोर्टेंटली आही ब्रिज को कोदु आई हिम ब्रिज मो बोलो बड़ा सक्सेस जा मोदेसिन सक्सेस रुए ना ये ब्रिज एक ता सबसे इंपॉर्टेंट होला है हिम ब्रिज मोद बोलो उनु कोशिश कर रहा है ओके नेक्स्ट लो इधर वाल पेस पोर लो पीएम जैसे पोर लो इन टाइम होक मुनगा टाइम सेरेंटम सुना दा भाई कनेक्शन कोड को इदु को उनु mun muduna government ga tro government ga police program da ba abi oka lekudda nun ga hiloga ngom olig malo nunu daruk doklo ago mempo mon man nunu ga ngom aya pyar morom jinman kotam no ngo oka ngok hi ei dei un arder lo de time haru meken ja mudong na oka kamem naru kam idulo tektu pongam komo bo harbari bo imo bo alip koken bo ilo oka rangam bo itlo ka ngo ka ngom menteron ba itse ko ina wo gatu itse ko ina contents ai tandan gatu timur ko ho ko ne replacement idam ai ina da bo higi 10,000 go ai mogo bango welfare society gadge pale tu dipa hok mun self help system bo ay kami silo him bada monam ngohim ngohilo flag of po ekok jidong na thank you Sina, foto.
Takame support ni laka munuke jadi ko galo acara ke nun takame support laka especially mogo bango mero bulu gokjung la nun mege dang na yori dakom jadi ko ni ya dolu loke kadu dina ko jala jadi ko mun kata आपो कलम गलार लाजो बेसन जरिया में या बेसन जरिया में या आसिन अलनम गला दूंगा जो सेसन जरिया में या सेसन जरिया में या याद लो सिंह ममार नो नो के गालो के गोसिन